नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है टारगेट स्टडी ग्रुप में। इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं रीजनिंग के नंबर मिसिंग के क्वेश्चंस। स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर फ्रेंड्स। फर्स्ट क्वेश्चन दिया है यहाँ पर, ये कॉमा है। 5 से 6, 6 से 11, 11 से 21, 21 से 36, 36 से 56, यहाँ पर क्वेश्चन मार्क दिया है। यहाँ पर आपको नंबर बताना है कौन सा नंबर फिट बैठेगा इस सीरीज़ के लिए। तो देखिए, इस क्वेश्चंस में आप लोगों को क्या करना है। यहाँ पर क्या हो रहा है, आपको एक चीज़ समझ में आ रही होगी। यहाँ पे +1 हुआ, यहाँ पर क्या हो रहा है +5 हो रहा है, यहाँ पर +10 हुआ। सीरीज़ देखकर इस चीज़ को आप लोग पकड़ सकते हैं फ्रेंड्स। इसके बाद 15 हो रहा है प्लस, यहाँ पे 20 आ रहा है। इसके बाद यहाँ पर देखिए 5, 10, 15, 20, यहाँ पे क्या आना चाहिए 25। तो 56 + 25 करते हैं अपन, तो ये आता है यहाँ पर 81। तो इसका सही आंसर आएगा आपका C 81। नेक्स्ट क्वेश्चन से देखिए आप लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है 1, 3, 4, 8, 15, 27। इसके बाद आपको नेक्स्ट नंबर पूछा है यहाँ पर। तो देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है, 3 डिजिट ऐड कर रहे हैं, तो ये 4th टर्म बन रही है आपकी। इन 3 को ऐड कर दीजिए आप, तो आपका यहाँ पर 4th ये वाली टर्म बन जाएगी। तो देखिए एक सेकेंड, 1, 3 + 4 = 4 टर्म क्या आई आपकी 8 आई। अब देखिए 8 + 15 + 27 आप ऐड कीजिए, कितना आ रहा है, तीन डिजिट ऐड करते जा रहे हैं, उस टाइप से नेक्स्ट टर्म्स बन रही है। तो आप देखिए इसमें 8 + 15 + 27 आपने किया, तो आपका आंसर आया 40 आपका बी ऑप्शन सही है। सीरीज इस प्रकार से भी समझ सकते हैं आप लोग। देखिए इन तीनों को प्लस किया 8 आया, इन तीनों को प्लस किया 15 आया, इन तीनों को प्लस किया 27 आया, इन तीनों को प्लस आप करते हैं तो आपका 40 आएगा। बी ऑप्शन करेक्ट है। 3 टर्म प्लस करके 4 टर्म्स ये लोग प्रेजेंट कर रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चंस ये है आपके स्क्रीन पर। नेक्स्ट क्वेश्चंस हो रहा है आपका 2, 15, 4, 12, 6, 7 डबल नंबर पूछा है। तो डबल नंबर में यहाँ पर आपका एक नंबर यहाँ, एक नंबर यहाँ पे कौन सा आना चाहिए। यहाँ पे डबल नंबर में ऑप्शंस दिए हैं, देखिए आप। एक ऑप्शंस दिए नन ऑफ दिस के केस में ये तीनों ऑप्शंस आपको चेक करने रहेंगे। तो देखिए इस टाइप में क्या है, इस टाइप की यदि सीरीज आती है, लॉज सीरीज रहती है, तो उसमें आप लोग सबसे पहले एक चीज़ देखना, उसमें डबल सीरीज चल रही रहती है, जैसे सीरीज़ 1 और सीरीज़ 2। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, 2 से 4, 4 से 6, 6 से क्या आना चाहिए 8। तो यहाँ पे 2, 4, 6, नेक्स्ट डिजिट आपका 8 आएगा यहाँ पर। ठीक है, यहाँ पर 8 ए में भी है, बी में भी। अब देखिए इसके बाद सेकंड सीरीज क्या चल रही, 15, 12, 12 के बाद 7 आया, मतलब 3 माइनस हुआ तो 12 आया। 15 के बाद 12 आया, 12 के बाद 5 माइनस हुआ तो 7 आया। 7 से -7 करते हैं आपको, देखिए यहाँ पे -3, -5, इसके बाद -7 यदि किया तो क्या होगा, यहाँ पे 0। तो इस वाली जगह पर आपका 0 पुट हो जाएगा, ये 0 आपका आंसर। तो इसका सही आंसर आएगा आपका A 8 और 0 सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 5, 9, 17, 29, 45। इसके बाद आपको मिसिंग टर्म दिए। देखिए इस क्वेश्चंस को आप लोग किस टाइप से करेंगे, इस क्वेश्चन को ऐसे करना है। देखिए इक्वेशन में प्लस हो रहा है कुछ, तो आप देखिए क्या प्लस हो रहा है, यहाँ पे 4 आया डिफरेंस, +4 हुआ। यहाँ पर
+8, इसके बाद +12, इसके बाद क्या हो रहा है यहाँ पर +16, इसके बाद आप समझ जाइए क्या हो रहा है 8 4 8 12 16 मीन्स यहाँ पे 20 प्लस होगा तो 45 + 20 कितना आना है 45 + 20 = 65। तो इसका बी ऑप्शन सही है 65। देखिए नंबर सीरीज का ये लास्ट क्वेश्चन है। लास्ट क्वेश्चन दिया है 2 3 5 7 11, यहाँ पे मिसिंग टर्म दिए बीच में, इसके बाद 17। तो ये क्या है फ्रेंड्स, ये प्राइम नंबर है। प्राइम नंबर में क्या होते प्राइम नंबर, जो सेल्फ डिवाइड होते हों, मतलब खुद से डिवाइड होते हों या फिर वो 1 से डिवाइड होते हों, वो नंबर कहलाते प्राइम नंबर। तो प्राइम नंबर 1 2 5 7 11, 11 के बाद 12 तो आपका डिवाइड होता है, 13 13 किसी चीज़ से डिवाइड नहीं होता है, ये खुद से और 1 से डिवाइड होता है। 14 भी डिवाइड होता है, 15 भी डिवाइड होता है, 16 भी डिवाइड होता है। तो ये ऑप्शंस नहीं रहेंगे। देखिए इसमें ऑप्शंस दिया आपका 13, तो ये आपका 13 ऑप्शंस यहाँ पे फिट बैठेगा। देखिए दोस्तों ये थे आज के नंबर सीरीज के क्वेश्चंस। इसके बाद हम आपसे और क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे नंबर सीरीज के। इससे पहले एक और वीडियो मैं प्रोवाइड कर चुका हूँ फ्रेंड्स। आपको यदि ये वीडियो पसंद आता है तो आप लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स में शेयर कीजिए और दोस्तों कमेंट्स ज़रूर करके बताएं आपको ये वीडियो कैसा लगा। ये इससे आरआरबी, असिस्टेंट लोको पायलट और ग्रुप डी के एग्ज़ाम्स में आने की लगभग संभावना है इसी टाइप के क्वेश्चंस रीजनिंग के अंदर। तो फ्रेंड्स आप मेरे चैनल टारगेट स्टडी ग्रुप को फॉलो कर लीजिए यदि आपको असिस्टेंट लोको पायलट और ग्रुप डी के एग्ज़ाम की तैयारी करना है। और यदि वीडियो पसंद आए तो इसको अधिक से अधिक शेयर कीजिए। धन्यवाद दोस्तों।